क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा जीव भी है जो बिल्ली जैसा दिखता है, लोमड़ी जैसा लाल है, लेकिन असल में एक पांडा है? जी हाँ, इसे कहते हैं रेड पांडा। भले ही यह शेर चीते वाले मांसाहारी परिवार से आता है, लेकिन इसका पसंदीदा खाना बांस की पत्तियां हैं। यह अपना 90% जीवन सिर्फ बांस खाकर बिताता है। इसकी लंबी और घनी पूंछ सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं है। पहाड़ों की कड़कड़ाती ठंड में ये पांडा अपनी पूंछ को कंबल की तरह ओढ़ कर सोता है। भारत में ये खूबसूरत जीव सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और दार्जिलिंग के जंगलों में पाया जाता है। ये सिक्किम का राजकीय पशु भी है, लेकिन दुख की बात है कि अब दुनिया में सिर्फ कुछ हजार ही रेड पांडा बचे हैं। अगर आपको ये प्यारा जीव पसंद आया तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर